अगर आप कागान वैली में किसी नई जगह की तलाश में हैं तो पेश खिदमत हैं भूंजा वैली के ये खूबसूरत नज़ारे। मेन कागान रोड पर बालाकोट से 40 किलोमीटर की मुसाफत पर छोटा सा बाज़ार आता है जिसका नाम है भूंजा। भूंजा बाज़ार से बआसानी 4x4 जीप्स मिल जाती हैं। भूंजा वैली से मकड़ा पीक का नज़ारा बआसानी किया जा सकता है। इस वैली की बुलंदी सिता समंदर से तकरीबन 3000 मीटर है। अभी तक ये सयाहों की नज़र से ओझल है।